तीन प्यारी बिल्लियां मीठू, गोलू और चीकू ने 24 घंटे का स्वीट फूड चैलेंज किया। सुबह मीठू ने चॉकलेट केक खाया, गोलू ने आइसक्रीम और चीकू ने गुलाब जामुन। तीनों बहुत खुश थे। दोपहर में उन्होंने कपकेक, डोनट और लड्डू खाए। धीरे धीरे उनका पेट भरने लगा, लेकिन चैलेंज जारी रहा। शाम को वे थोड़े थक गए। रात में उन्होंने खीर और रबड़ी जैसी हल्की मिठाइयां खाईं। 24 घंटे पूरे होने पर तीनों ने सीखा कि मिठाई मजेदार होती है, लेकिन ज्यादा नहीं। अब वे संतुलित खाना खाने का फैसला करते हैं। और लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो।